नमस्कार बंधुगण, आपण माने तो केबे ना केबे एलियन विषय शुणिथिबे, किंतु आज आमे एमिति घटना विषय जानिबा जाहाकु शुणी आपण विश्वास करि परिबे नाही। पृथ्वीर भिन्न भिन्न जगार एलियन को देखा जाइछि बोली लोके कहंती, किंतु आज आम ओडिशा रे एलियन आसीथिबार गोटे सत्य घटना विषय जानिबा। एही घटना अनुसार आम ओडिशा को मध्य एलियन आसीथिला। एलियन रो नजर आम ओडिशा रे मध्य रहिथिला। सेमाने आम ओडिशार मनीष मानक सहित कथा मध्य होइले। एलियन रो प्रमाण पाई सेठारे भेटिथिबा लोक माने तांकर छवि आंकिथिले। आसंतु एहा विषय जानिबा। ता पूर्वरु एमिति नुआ नुआ वीडियो पाई मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु और पाखरे थिबा बेल आइकन को दबांतु। आमरो एही ब्रह्मांड निज भितरे अनेक रहस्य रखिछि। एही रहस्य मानकु हुएतो आमे जानि परिबा नाही, किंतु केते रहस्य को आमे आखि सामना रे देखिताऊ, किंतु ता विषय आमे ठीक भाबरे जानि न थाऊ। एमिति एक घटना विषय आसंतु आज जानिबा। घटना हेउछि 1947 मसीहा मे मासर ओडिशार नयागढ़ रे गोटे अद्भुत घटना सामना को आसीथिला। सबुदिन परी दुईटी युवक रात्रि रे घर बाहर बसी कथा हेउथिले। सेतेबेले सेमाने जहा देखिले ताहाकु देखि सेमाने विश्वास करि पारिले नाही। हठात सेमाने गोटे बड़ जिनिस आकाश रे देखिले। सेमाने गोटे बड़ और अद्भुत जिनिस खसिबार देखा पाइले। से जिनिस एते बड़ थिला जे सेमाने सेटा कोन देखिबा पई रात्रि रे ही जंगल आड़ को चली गले। जेतेबेले सेमाने से जगह को पहुँचिले से जिनिस को देखि तांको होश उड़ीगला। भୟରେ सेमाने टिके पाखकु गले। सेठारे सेमाने देखिले गोटे अद्भुत यूएफओ को। यूएफओ पाखरे थिले बहुत गुड़ाए एलियन। एलियन माने युवक मानकु देखि तांको यूएफओ को नहीं गले। सेठारे युवक माने एलियन मानकर स्पेसशिप को भल भाबरे देखिले। जेमिति लागुथिला जे एलियन माने मध्य पृथ्वी रे जीवन देखि बहुत खुशी थिले। किछि कथाबार्ता परे युवक माने निज घर को फेरी आसिले। तापरे सेमाने जहाँ जहाँ देखिचंती ताहार गोटे छवि तालपत्र रे आंकिथिले। से तालपत्रर ओरिजिनल कॉपी आमे आपनकु देखेबू। देखंतु से युवक मानक अनुसारी सेठारे थिबा एलियन एही परि देखा जाउथिले, जाहाकु सेमाने जंत्र पुरुष नाम देइथिले। एही घटना केते सत एहा कहि हेबो नाही, किंतु जदि एहा सत ताहेले आमकु बहुत जिनिस अजणा अछि। एहा थिला ओडिसा को आसीथिबा एलियन रो सत्य घटना। धन्यवाद बंधुगण।